डॉक्टर साहब बताओ। रात में ठंडा पानी भी नहीं आया, ठंडा पानी भी नहीं आया तो उससे खांसी बनने ना होता डंडा है। यहाँ रखो, हम तुमको बताएं। डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब, रात में ठंडा पानी भी नहीं आया तो उससे खांसी को बनने ना होता है। अरे कब से खांसी आओ थे? डॉक्टर साहब हाँ। ठंडा पानी पी लिया, रखा रहा है तब से खांसी बनने लगा। डॉक्टर साहब, हाँ बताओ भैया। डॉक्टर साहब आपको को तो खांसी आवत है। अरे तुझसे हमें ज्यादा पैसा है, हम बड़े डॉक्टर का दिखाई थे। हाँ तुम बता, तुका का चाहिए, हम लिखे दी थे दवाई। बताओ डॉक्टर साहब, मैं बहुत परेशान है। लिख दो डॉक्टर साहब। बड़े डॉक्टर के दवाई हम खाई थे ना। हाँ हाँ बड़े डॉक्टर के। हाँ तो हमारा दवाई आपने दो डॉक्टर साहब। नहीं, तुम्हार देवे हम। हाँ अरे हम तुम्हार देवे। हाँ। हमरे के पैसा ज्यादा है तो हम फूके के मारे हुआ जाई थे। हाँ। और गांव देहात में रहा तो 72 जांच कराए दे हैं बड़े डॉक्टर। यहाँ जाओ कोनो झोला छाप से या कोनो मेडिकल वाले दवाई लेके में ठिका जो हमने चक्कर में रही है तो 8 दिन से हम झेली थे। तो डॉक्टर साहब, हम बड़ा डॉक्टर से दवाई ना ले, हम अपने मोटे बाबा से फुकवाई ले। हाँ, तब जा फुकवाई ले। और जरूर खाई लिखो। हाँ ठीक है डॉक्टर साहब, इसे निकाल लो।